हमेशा की तरह की तोंगचिन, हमेशा की तरह का काम, हमेशा की तरह घर लौटना। ऐसी आम बातें ही तो असल में खुशियों की वजह होनी चाहिए। असामान्यता, थोड़ा सा ही सही, लेकिन मैं भी कभी कभी उसकी चाहत रखता हूं। वह इच्छा सचमुच मेरे भीतर मौजूद है। वो आप कौन हैं? मैं वह हूं जो सौर मंडल का प्रबंधन करता है। एलियन? हाँ, अगर कहें तो भगवान के ज्यादा करीब हूं। समझो कि मैं ब्रह्मांड में एक प्रबंधक की तरह काम करता हूं। अरे, अचानक ही बहुत साधारण लगने लगा। खैर, यह जो माडेउस नाम का ग्रह है, इसे कितनी भी बार बदलो कुछ भी सही नहीं होता और समय समय पर यहाँ की सभ्यता नष्ट हो जाती है। इसलिए मुझे इसमें हस्तक्षेप करना पड़ा। उस दुनिया में एक बूंद टपकाना, वह एक लहर बन जाती है और कभी कभी इतनी बड़ी लहर बनती है कि पूरी दुनिया बदल जाती है। मैं चाहता हूं कि तुम वही एक बूंद बनो। अचानक ऐसा कुछ कह दिया तो? क्योंकि तुम मर चुके हो। अगर माडेउस नहीं गए तो तुम्हारी आत्मा भी पूरी तरह से मिट जाएगी। क्या? ऐसी भयानक बात इतनी आसानी से मत कहो। बिल्कुल, मैं तुम्हें खाली हाथ वहां नहीं भेजूंगा। तुम्हारी इच्छा के अनुसार उपहार, मैं तुम्हें पेट की शक्ति नाम की क्षमता दूंगा। हाँ, गिफ्ट में क्या देने वाले हो? ठीक है, मैं तुम्हें जादू इस्तेमाल करने की शक्ति दूंगा। जादुई शक्ति की सीमा, और अगर कुछ और चाहिए तो ठीक है। मेरा प्यारा साथी, चिंता मत करो, सही समय आने पर मिल जाओगे। ओ! मैं तुम्हारी स्टेपिंग क्षमता भी बढ़ा दूंगा। अगर तुम सामग्री बेचोगे तो तुम्हें पैसे मिलेंगे, और मैं तुम्हें एक सुविधाजनक बैग भी दूंगा जिसमें तुम इकट्ठा की गई सामग्री रख सको। सामग्री, रचनात्मकता, और फिर दुनिया, भाषा और विभिन्न व्यवस्थाएं भी। तुम्हारा शरीर अब तैयार है, समय आ गया है। तो मैंने वो और ये दोनों जोड़ दिए। हाँ, शायद थोड़ा ज्यादा जोड़ दिया। पार्टनर, क्या तुम्हारे लिए ये सब ठीक रहेगा? क्या? वो क्या है? क्या ये अच्छा नहीं है? क्या तुम ठीक रहोगे? ठीक है, सब ठीक है। तुमने अभी ठीक है 2 बार कहा है ना? मुझे कुछ अजीब सा महसूस हो रहा है। अब यहां से क्या करूं? कहीं इंसानों के रहने की जगह ढूंढूं क्या? हो गया, एक बस्ती मिल गई। लेकिन अगर मैं बिना पैसे के वहां जाऊं तो शायद खाना भी ना मिले। सीढ़ी चढ़ने की क्षमता भी बढ़ा लेता हूं। अगर सामान बेच दूं तो पैसे मिल सकते हैं। कार्बोनेटेड मैजिक पहली बार। ठीक है, कुछ भी नहीं हुआ। क्या शायद कहने का तरीका गलत है? खोज, तलाश, खोजो। शायद सामग्री का स्थान। क्या प्रेरणा एक जादुई मंत्र है? अगर हाँ, तो हम इसके बारे में और कैसे जान सकते हैं? जांच करें। मुझे यह पसंद आने लगा। यह एक उपयोगी जादू है और पहला भौतिक अनुष्ठान B श्रेणी का है। मैं सभी चमकदार चीजें इकट्ठा करने की कोशिश करूंगा। ठीक है, मुझे लगता है यही है। सिर्फ कम रैंक वाले ही हैं। हाँ, पत्थर कितना सुंदर है। ये तो काफी अच्छा लग रहा है। स्कैन है क्या? और ऊपर से रैंक भी ऊंचा है। हाँ, कम से कम इतना तो समझ आ गया कि जो सामग्री खरीदी बेची जा सकती है वह अलग अलग निशान से दिखाई जाती है और उसे टेंसाई मैगिक स्टील से ढूंढा जा सकता है। समझ गया। खैर, कम से कम सामग्री तो मिल गई। बेचने पर कितने पैसे मिलेंगे ये देखना है। सूरज ढलने से पहले गांव चलकर देखें। ओह,
तो आप एक यात्री हो क्या? नमस्ते, मेरा नाम केन है। मैं केन हूँ। काफी बड़े लग रहे हो। क्या तुम तलवारबाज हो? नहीं, मैं तो सामग्री बेचने आया हूँ। ओ, सामग्री इकट्ठा करने के विशेषज्ञ हो? यह तो बड़ी अनोखी बात है। मैं तो इस तोरुमी गांव की सुरक्षा टीम का एक सदस्य हूँ। यहाँ सामग्री की दुकान तो नहीं है, लेकिन एक जनरल स्टोर जरूर है। तुम वहाँ जाकर पूछ सकते हो। बहुत धन्यवाद। धन्यवाद। यही है क्या? नमस्ते। नाथ, स्वागत। मैंने यह चेहरा पहले कभी नहीं देखा है। भले ही आप कुछ ढूंढ रहे हो। माफ कीजिए, क्या आप ऐसा कुछ बेच सकते हैं? ये तो हथौड़े खाने लायक बकवास चीज है। इसका आकार और मजबूती अच्छी है, रंग भी अच्छा है भाई। मुझे हैरानी है कि तुम्हें ऐसा कुछ मिल गया। असली कीमत में 5 पीस कैसे मिलेंगे? मुझे बाजार भाव नहीं पता। होटल का किराया कितना है? ड्यूटी के हिसाब से 500 रेप है। वैसे गिंगा 1000 रेप का एक सिक्का है। अगर होटल का किराया लगभग 5000 येन है तो ये मल की कीमत 50,000 येन है। अरे, क्या तुम सुन रहे हो क्या? हाँ ठीक है, वैसे भी चलेगा। ठीक है, दोनों के लिए अच्छा सौदा हो गया है ना? ध्यान दो, जिससे तुम गाल सटा रहे हो वो मल है। अगर अभी और सामग्री है तो सब दिखा दो। ये सब तुमने खुद इकट्ठा किया है? कमाल है। इतनी दूर दराज जगह में ये सब क्यों लाए हो? मैं यात्रा करते हुए तरह तरह की सामग्री इकट्ठा कर रहा हूँ। समझ गया। सुनो भाई, तुम्हारी काबिलियत देखकर मैं तुमसे एक काम की गुजारिश करना चाहता हूँ। गुजारिश? ये तो बात निर्भर है कि काम क्या है। समझ गया। असल में बात यह है, मैं चाहता हूँ कि तुम पूरब के पहाड़ों में मिलने वाला मिसबिल खनिज इकट्ठा करके लाओ। अच्छा, अगर उस पहाड़ तक पहुंचने का कोई नक्शा हो तो? बिल्कुल है। जब तय हो गया है तो लाए गए सामान के लिए 36,000 रैव कैसे रहेंगे? 36,000? क्या ये वास्तव में 3,60,000 है? हाँ, वहाँ पर राक्षस भी आते हैं, लेकिन मैं तुम पर भरोसा करता हूँ। सामग्री और पर्स ले लो। क्या राक्षस सचमुच प्रकट हुए थे? मैं अंततः राहत की सांस ले सकता हूँ। मैं नहाना या स्नान करना चाहता हूँ। यह सराय से है। मैं गर्म पानी लाया हूँ। एक बार में 30 बलात्कार। आप इस गर्म पानी के साथ क्या कर रहे हैं? अपने शरीर और पैरों को पोंछ लो यात्री, वे धूल से भरे हैं। हाँ, वह फर्श। हाँ, यहाँ कोई स्नानघर नहीं है। हम कोई रईस तो है नहीं। क्या यहाँ स्नानघर नहीं है? कभी कभी जादूगर जादू से साफ कर देते हैं, लेकिन इस सराय में वह सुविधा नहीं है। ओह, ये तो पोता है ना। धन्यवाद। हाँ, ये लो। इतना ज्यादा। धन्यवाद। ठीक है। शरीर को साफ करने का जादू, धोना, साफ सुथरा बनाना, स्वच्छता, क्लीन। कमाल है। ये तो बहुत सुविधाजनक है, लेकिन एक नहाने के शौकीन के लिए बहुत अधूरा सा लगता है। अब तो तरीका समझ में आने लगा है। ठीक है, अब इकट्ठा करते हैं। तो फिर स्पेट पहली बार नहीं है क्या? क्या है? चौंक गया। क्या वह यहां लड़ते लड़ते थक कर गिर गया था? सच में ऐसा कुछ देखकर तो अनदेखा नहीं किया जा सकता। ठीक है, बैरियर सक्रिय। ठीक है, अब अगला कदम पानी डालना है। इसके बाद सराय से मिली मसाले और यहां वहां से उखाड़ी गई जड़ी बूटियां और आखिर में मांस डालना है। तैयार।
खाना शुरू करता हूँ। हाँ, मांस का रस और सूप आपस में मिलकर बहुत ही स्वादिष्ट है। ये दूसरी दुनिया सबसे बेहतरीन है। यह है श्वेत चीनी का जंगल। इसे प्राचीन ड्रैगन का जंगल भी कहा जाता है और यह राक्षसों से भरा एक खतरनाक इलाका है। ऐसी जगह पर भेजने की हिम्मत कैसे हुई उस आदमी ने? लाइट। पिछली सीट से कोई प्रतिक्रिया नहीं है। फिर भी यहां तो कोई राक्षस तो दूर, एक भी जीवित प्राणी नहीं है। ऐसा क्यों है? क्या ऐसा हो सकता है कि मैं बहुत ज्यादा बदबूदार हूं? ओह अच्छा, यदि इससे आप पर हमला नहीं होता तो आप महान हैं। बहुत बढ़िया। ऐसा लग रहा है कि हम जंगल छोड़ने वाले हैं। हुर्रे, ये बहुत ही शानदार है। हाँ, मैं बच गया। वाह, अयस की प्रतिक्रिया। बैंक पत्थर? मुझे मिथ्रिल नहीं मिल रहा है, कृपया मुझे खोजो। क्या यह वर्षा के पानी में गहराई में है? बहुत जोर का कंपन हो रहा है। मैं जल्दी से कुछ ले लूंगा और घर चलूंगा। उम्मा, हमेशा की तरह। और फिर इसे टकराओ और भी इरप्शन। ठीक है, हो गया, आखिरकार मिल गया। लेकिन ये तो छोटा है। फिर से हिल गया। हाँ, लेकिन जहां तक जा सकते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। बहुत बढ़िया। ओह, ये क्या है? इतना साफ पानी मैंने पहली बार देखा है। स्कैन करो। कुछ तो एसएस है। अब तक जो भी मैंने जांचा है उसमें यह सबसे बड़ा है ना? वैसे अगर इसमें प्राचीन ड्रैगन की जादुई शक्ति घुली हुई है तो इसका मतलब है कि बहुत पहले यह जगह उनकी रिहाइश थी। मुझे तो यह पानी अपने साथ ले जाना है। लेकिन पानी की थैली का पानी फेंकना बर्बादी होगी। पीने लायक है, स्वाद लेते हैं। हाँ, क्या मैंने इसे सह लिया? मुझे नहीं पता था कि यह आपका घर है। बिना इजाजत घुसने के लिए माफी चाहता हूं। मैंने समाज में कई लोगों के सामने सिर झुकाया है, लेकिन यह कभी नहीं सोचा था कि एक दिन मुझे ड्रैगन के सामने भी सिर झुकाना पड़ेगा। काफी हिम्मत है तुम में। तुम आखिर कौन हो? मेरा नाम कामिशिरो ताकेसी है और मैं एक इंसान हूँ, कम से कम नाम के लिए तो। इंसान होते हुए भी तुमसे जबरदस्त जादुई शक्ति महसूस हो रही है, इसीलिए मैं जाग उठा हूँ। जबरदस्त जादुई शक्ति? हाँ। क्या कहें, तुम्हारे बारे में तो कुछ पता नहीं, लेकिन तुम्हारी जादुई शक्ति मेरी बराबरी करती है। वो क्या आप एंशिएंट ड्रैगन हैं? हाँ, मेरा नाम है वोल्बियास। वोल के वो क्या मैं आपको वोल कहकर बुला सकता हूँ मेरे दोस्त? नहीं चलेगा माओ, मुझे तुम्हारी शक्ति की जरूरत है। हाँ, अगर तुम्हारी शुद्ध शक्ति मिल जाए तो शायद मैं अपने बच्चे को पुनर्जीवित कर सकूं। पुनर्जीवित करना? रुकी हुई और गंदी स्थिति में भी अंडा फूट सकता है। मैं ये मुफ्त में नहीं मांग रहा हूं। अरे मिस्रिल जादूगर, जो अंडा वापस नहीं आता, वो क्या कोई उपलब्धि है? बोलसा, अब क्या करूं?
अपनी जादुई शक्ति इसमें डालो, जैसे तुमने वह रोशनी बनाई थी वैसे ही। अच्छा, क्योंकि ये अंडा है तो क्या इसे गर्म करना चाहिए? हीट। ये ठीक नहीं है। तुम बहुत ज्यादा खुश हो रहे हो। अभी तो हम इस दूसरी दुनिया में आए ही हैं। मैं तो और भी कई दुनियाओं को घूम कर देखना चाहता हूं। तुम तो बहुत हिम्मती हो, है ना? नहीं, अगर कोई ड्रैगन सामने आ गया तो या तो मैं बेहोश हो जाऊंगा या फिर पूरी ताकत से भाग जाऊंगा। हाँ, शायद तुमने तुरंत ही अपना जवाब बदल दिया। उसका क्या मतलब है? मैंने न जाने कितने लाखों साल मेहनत करके सब कुछ बदलने की कोशिश की, लेकिन तुमने पलक झपकते ही सब पर असर डाल दिया। और शायद यही बात मुझे कुछ खास पसंद नहीं आई। उस बच्चे ने जो बेवकूफी भरी देखभाल दी थी, उसका क्या? मैं उसे हल्का कर दूंगा। और हां, बता दूं कि ये तो तुमने ही चाहा था प्यारे साथी को। अरे फिर से होस्ट, ये क्या हो रहा है? थोड़ा परेशान हो जाए, बस इतना ही चाहिए। इसका क्या मतलब है? हाँ, अरे क्या वो सही सलामत है? बोलू-सान वापस आ गए क्या? मुझे उम्मीद है कि सब ठीक होगा। फिर से अजीब सी आवाज निकालने लगे। बोलू-सान, आप तो ऐसे किरदार नहीं है ना? क्या बॉलसन का बच्चा वापस आ गया? व्यू व्यू। ना चाटो ना काटो। उवा मगसान। मैं नाम दूंगा। अरे नाम का मतलब है कि बॉलसान को नाम नहीं रखना चाहिए। नाम रखने के लिए और भी लोग हैं। मैं चाहता हूं कि मालिक ही नाम रखे। हाँ, सही है। ब्लैक का बी कैसा रहेगा? बोलने में आसान है और मुझे लगता है कि यह तुम्हारे ऊपर जंचता भी है। ऐसा है क्या? क्या तुम सच में खुश हो, नाना कुस्ता? मुझे बताओ। ब्लैक नोबी वोल्डियस, या फिर अच्छा नाम है? ब्लैक का बी है। ब्लैक का बी। अब से इस विशाल दुनिया में भरपूर घूमो। अरे नहीं, इतनी प्यारी संतान को जो अभी अभी पैदा हुई है, मुझे जैसे अनजान आदमी के हवाले कर देना क्या वाकई ठीक है? अगर मालिक तुमसे भी ज्यादा ताकतवर होता तो मैं निश्चिंत होकर सौंप सकता था। दर्द हो रहा है और बदबू भी आ रही है। तुम पर भरोसा है ताकि सच में? क्या यह सच है? मेरे साथ। क्या तुम मेरे साथ आवश्यक सामग्री इकट्ठा करने की एक रोमांचक यात्रा पर चलोगे? ठीक है, तय हो गया। लेकिन उससे पहले साफ सफाई।